So we'll talk about that today. Let me know my screen is visible or not. No, sir. No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. It's not visible? No. No, ma'am. No, ma'am. No. Not visible. No, ma'am. Okay. I'll share again. Let me share again. कल तेरा हिंदी है या सो आई विल शेयर अगेन Can you see it now? No, ma'am. No. No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. ma'am. No, ma'am. issue है. No. What that is me. S बन के तो आ रहा है, लेकिन screen PPT visible नहीं है. Okay. I think I'll join with some other device. That will be fine, I think. Okay, ma'am. All right. सतत मैम स्क्रीन पे तो आ रहा है प्रेजेंटेशन लेकिन वो दिख नहीं रहा प्रेजेंटेशन नहीं दिख रहा बेसिकली Okay, I'll share my presentation now. Is it visible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. All right. So we'll talk about pollution control in food industries and first of all, I'll give an introduction about the food industries. It is the allied sector of agriculture, and it includes dairy industries, cereal grains processing, bakery industries, fruits and vegetable processing industries, livestock, aquaculture, beverage, sugar and confectionery, oil and fats industries. So you can see that there are different sectors, right? So dairy. And there are also different dairy products like butter, cream, cheese, etc. We have different fruits and vegetable products like chips, jams, jellies, pickles. And then there is a sector of bakery industry also in which we have biscuits, breads, buns, cakes, etc. And next one is the sector of meat, fisheries, poultry and egg industry. So these are the common food industry sectors. And now what are the unit operations or what are the steps, what are the processing operations that occur in these industries? They may be classified into various categories like material handling,
material handling operations, for example, conveying of the food product from one point to another, pumping of liquids, packaging of food products, shipping, etc. So these are the material handling operations in which the material is transferred from one point to another. Then separating operations in which we separate something from other. For example, in centrifuging, fat phase and liquid phase, aqueous phase are separated. Then draining, in draining we drain out the liquid. Then evacuating some solid food product from the container. Then filtering or filtering of substance to separate the solid and liquid. Skimming to remove the upper layer of oil. So these are some operations in which separation is occurring. The third one is the heat exchange processes, in which heat is being transferred from any substance to from one body to another body. For example, in chilling, freezing, and refrigeration, we are taking out the heat from the food product, taking out the heat. And in cooking and roasting or baking, we are providing the heat to the food product. Then there is also mixing of substances like agitating, beating, blending, whipping, and then stirring, whipping. So these are mixing operations. And then the last one is the size reduction operations. When we have to reduce the size of the food products, for example, chopping of vegetables, grinding of any food substance, milling, powdering, shredding, slicing. So these are the size reduction operations. Excuse me, ma'am. Yes. Ma'am, your slide is not visible clearly, as it is not on slideshow view. Oh, okay. Okay. Let me turn it into the slideshow view, okay? Yes, ma'am. All right. Must be visible then. Okay. I'll share again. Is the slide changing now? No, ma'am. Yours. Okay. So these are the main sectors of food industry. We were talking about the unit operations. Yes. Your slide is not visible. Slide is again not changing. Okay. It's not visible. Why is it occurring? Why is it that? Maybe there's some network issue. Yeah. Not visible yet? No, ma'am. Keval first letter dikh raha hai. Okay. Let me try again from the laptop. Screen presentation is not on. Yeah, you haven't shared your screen. Well, I'm first present on, I click on the present now button, okay, and we will be able to share your screen. Yes.
Type. वॉइस नहीं आ रही है कुछ. यस इज दिस इज द प्रेजेंटेशन विजिबल नाउ? नॉट येट मैम. नो मैडम इट्स नॉट विजिबल. Madam, earlier it was all right, but actually, if anyone wants to show it in a larger way, please zoom in your own screen. Okay, that will be all right. Yes, I think, madam. Yes. Can you hear me? Yes, ma'am. Please continue as earlier, ma'am. Okay. I'll share the presentation. So, मैम पहले की ही तरह सेट कर लीजिए. हाँ मैम, यू कैन शेयर टू योर मोबाइल. जस्ट वन सेकंड. Can you see it now? No, ma'am. नहीं बना था ना, उसकी जरूरत भी कहाँ है.
इतने उसका और फोन आया था लखनऊ वाली। आज मैं आपको एक ऐसी जगह बताऊंगा भारत के अंदर जहां पर Yes, ma'am. It's visible now. It's visible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, yes, ma'am. All right. All right. Yes, ma'am. It is visible. Okay. So we were discussing about the unit operations in the food industry. So that we have already discussed about the material handling operations. Material handling operations and separating operations, heat exchange. And Prem sir, kindly mute yourself. दूसरे डिवाइस को बंद करना होगा। So the next unit operations are forming, which include the molding of the food products into different shapes, molding, shaping, flaking, and die casting. And sometimes some unit operations involve coating of the food products with different substances. And coating can be done by dipping, icing or glazing. For example, we can do icing on the cake, on the surface of the cake. And then decorating unit operations are also there, like imprinting, sugaring, topping, garnishing. Some unit operations involve controlling of various factors. For example, controlling air humidity, controlling the drying temperature, pressure, velocity, etc. And some unit operations involve storing, piling, stacking or warehousing. So these kind of unit operations take place in the food industries, just to give you an idea. Now coming to the pollution generation in the food industries, it involves during the production of the crop grains, fruit, vegetables, etc. in fields and orchards. Then pollution also occurs during the rearing of animals, during the production of milk, eggs, meat, poultry, and seafood and fishes production. Pollution is also caused by processing of food products in the industry to produce processed products. When we are making the processed products, then also pollution is generated. Preservation of food products also generates some kind of pollution. And then finally, when we are consuming the food products, pollution is generated in the form of packages like wrappers, etc., which we throw. So first of all, we should know about the waste and residues. Those substances whose economic value is less than the cost of the collection, recovery and reuse, that is known as the waste. Because if we collect it and if we recover and reuse it, then the cost will be very high. That's why we have to discard it in the form of waste. Waste can be either solid waste, liquid waste and gaseous waste. And then there is another term, that is residue. Residue are those products, those byproducts that have some positive economic value or they represent no cost for their disposal. So that is why they are known as residue. They can be utilized in some way. We cannot discard them because they have some economic value. Waste differs with the nature of product and production techniques. For example, waste from the bakery industry will be different. Waste from the sugar industry will be different. So waste will depend on the type of the product, what type of processing we are doing. Then waste also differs from site to site. In some sites, there is more generation of waste. Then waste also differs from season to season. For example, in fruits and vegetable processing industries, the type of waste will be different in different seasons because the fruits will be different in different seasons. Then waste differs in volume and concentration also. Because with processing, sometimes the volume of the waste will be high and sometimes concentration can be high. My slides are visible, right? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, it's okay. Clearly visible. All right, all right. So in this slide, you can see that global land use for food production. We can see that 29% of the land is our
usable land, and 71% is the ocean. And out of this usable land, 71% habitable land is there, and 19% is the barren land. And out of this habitable land is that land in which we can live, we can do our crop production, etc. So from this habitable land, 50% goes for agriculture and 37% is for the forest cover. And out of this agricultural land, agricultural land, 37% goes for livestock production. Okay, so most of the land is goes for livestock production, and a small portion of the land also goes for the crop production. So for the rearing of livestock, for example, for breeding of our livestock. And in this slide, you can see 1/3 of the global greenhouse emissions come from the food system. You can see here that food processing and production, it produces 34% of the waste, and non-food waste accounts for 66%. Okay, so during the packaging of the food products, during the processing of the food products, during the transporting of the food products, the waste will be generated. So during production of foods also, the waste is generated, and also during the processing and preservation of the food, the waste is generated. In this slide, you can see the share of global greenhouse gas emissions from food processing. So we can see that India is producing a high amount of processing waste. We can see that it lies in the percentage range of 5 to 10%, which is very high. So out of all the countries, India is also processing a significant amount of food processing waste. Now, emission factors for transport mode. During transportation, we generate a lot of waste, and we can see that during road transport, rail transport, sea transport, and air transport, different amount of waste is generated for the transportation of food products. So we can see that in this table, we can see that air transport generates the highest amount of waste, and the lowest amount of waste is generated by sea transport. We can also compare the transportation during ambient or room temperature or temperature controlled conditions. For example, in some food products, we have to transport them in refrigerated conditions. So when we are transporting them in refrigerated conditions, for example, if we have to transport ice cream from one place to another, we have to transport them in refrigerated containers. Also in the milk or meat, we have to transport them into refrigerated trucks. So this involves higher amount of waste as compared to the ambient or room temperature conditions. Now categorizing the waste into solid, liquid, and gaseous waste. First of all, we will discuss about the solid waste from the food industries. They are mostly organic materials and are perishable in nature. Because food materials consist of organic substances, for example, proteins, carbohydrates, and fat, they are all organic matter. So decomposition of the organic matter is occurring when solid waste. So these organic matter can cause flies and rodent problems, odor problems, water pollution problems. Because jahan bhi food waste ka decomposition hota hai, wahan pe makkhiyan aane lagti hain. रोडेंट्स और चूहे आने लगते हैं, स्मेल की प्रॉब्लम या ओडर प्रॉब्लम होने लगती है. तो दीज आर द इश्यूज इन द डिकम्पोजिशन ऑफ द सॉलिड वेस्ट फ्रॉम द फूड इंडस्ट्रीज, बिकॉज इट ऑल्सो कंटेन्स ऑर्गेनिक मैटर इन द फॉर्म ऑफ न्यूट्रिएंट्स. तो न्यूट्रिएंट्स की वजह से ये सारी चीज़ें, ये मक्खियाँ वगैरह अट्रैक्ट होती हैं, और माइक्रोब्स और जर्म्स वगैरह अट्रैक्ट होते हैं, तो वहाँ पर डिकम्पोजिशन में इस तरह की प्रॉब्लम्स, चैलेंजेस आते हैं. हाई सॉलिड वेस्ट प्रोड्यूसिंग इंडस्ट्रीज, इसमें वी कैन क्लासिफाई द सॉलिड वेस्ट प्रोड्यूसिंग इंडस्ट्रीज एज हाई सॉलिड वेस्ट प्रोड्यूसिंग इंडस्ट्रीज, मॉडरेट सॉलिड वेस्ट प्रोड्यूसिंग इंडस्ट्रीज, एंड लो सॉलिड वेस्ट प्रोड्यूसिंग इंडस्ट्रीज. सो वी कैन सी दैट फ्रूट्स एंड वेजिटेबल,
meat industries, dairy industries, they produce high amount of solid waste. Cereal grains, beverages, and seafood or fish industry, it produces moderate solid waste. And soft drink, confectionaries, sugar industries, they produce low solid waste. And what are the different kinds of solids waste we can see? From dairy industry, we get whey powder or detergent residues. From fruits and vegetable industry, we can have peels and pulps, trimmings, seeds, jo chilke hain, beej hain, ye sare jab fruits or vegetable ki processing karte hain, to usme ye sara waste material hota hai. In meat industry, a lot of waste material is generated. For example, skin of the animal, heads, feet, bones, hairs, blood, intestine, tails, feather, lot of waste is generated in the meat industry. Then there is sugar industry also, which generates molasses and bagasse as waste. There is food packaging waste also. Processed solid waste, for example, which the waste generated during the processing, for example, during the filtration, filter aids are generated. Then sludge processing. During sludge processing, biological treatment is required for treating the solid waste. Now, the disposal of the solid waste can be done in three forms. For example, by landfilling, by spreading the solid waste in the fields, by incineration. So here we can see that aerobic landfill bioreactor has been shown in this slide, where we can see that there is a landfill which has been dug in the ground, and the waste material has been filled in the landfill. Leachate is being collected and pumped from the top again, and the gases generated during the decomposition of the solid waste, for example, you can see from the top, carbon dioxide, oxygen, and methane gas are being obtained. Because they have fuel value, we can use the methane gas as a fuel. So this is the aerobic landfill bioreactor. Utilization of solid waste can also be done in different ways. For example, as animal feeds, we can use many of the solid waste for feeding the animals. For example, like the peels of the fruits, jo chilke hote hain fruits or vegetables ke, wo animals ko khila sakte hain. Then composting is also a method to utilize the solid waste. In composting, we can convert it into manure, which is a very useful product. So, and we can conversion of the solid waste to other useful products also. So we have these methods to utilize the solid waste. So let's discuss briefly about the composting. Items that can be composted, those solid waste which can be composted, which can be filled into compost, like fruit and vegetable scraps, dairy product waste, grains, breads, eggshell, meat, etc. So these type of waste, they are easily composted. And then items that cannot be composted, they will not be decomposed in the compost, are plastic, glass, metal foils, chemicals. Okay, so these are the items that cannot be composted. Meat, bones, paper, they take a very long time to decompose. So what's the method of composting? We have to take some dry waste material, which is known as brown, and some wet waste material, which is known as green. They have to be taken in proper proportion, and then they are filled into the compost. And what other conditions we have to provide? We have to provide water, sufficient air, and then we have to provide microorganisms and earthworms, insects. So earthworm and insects and microorganisms, they are known as the natural decomposers. So the natural decomposers, they will act on the substances, waste material, and then they will cause the decomposition. And during composting, we can see a little bit of heat will be generated. So what parameters should be controlled during composting?
कार्बन टू नाइट्रोजन रेशियो ऑफ द सब्सटेंसेस शुड बी बिटवीन शुड बी 30:1 एंड द मॉइस्चर कंटेंट ऑफ द वेस्ट मटीरियल शुड बी 60%. Aeration should be provided, that means proper air supplies should be provided. Particle size should be proper, it should be small. Otherwise, big particles will take a lot of time to decompose. Then pH should be between 6 to 7.8 and the temperature should be below 70 degrees Celsius. As I told you that heat is generated during composting, so we have to make sure that temperature remains below 70 degrees Celsius. So this is passive composting in which we just keep the compost and it will take a lot of time. Warm air is generated which has to be exhausted. Okay, so this is passive composting. This is aerated static piles, you can see. You can see there are some pipes are connected. So from these pipes, air is provided into the waste. So that proper oxygen is provided, so the microorganisms will decompose this waste easily in the presence of air. This is windrow composting in which it is arranged in the form of rows. This is bin composting, which is generally performed in domestic situations. We can do the composting within the bins also. There is one more type of composting which is known as the vermicomposting. In vermicomposting, worms are used as the decomposers. These worms, they will cause the decomposition of the waste. So what are the different benefits of composting? It decreases the solid waste disposal cost. It ends the wastage of the large quantities of recyclable raw ingredients. It returns the elements back to the nature. It decreases the space needed for the landfill. Environmental friendly process hai ye. And it decreases the requirement of fertilizers. Kyunki isme aapka manure ban raha hai. So economic profit bhi hai. It decreases water requirement and irrigation. And it improves soil quality. And it helps the local farmers and the community. So these are the बेनिफिट्स ऑफ कंपोस्टिंग के जो हमारा सॉलिड वेस्ट है वो एक यूजफुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है. सो वी हैव टॉक्ड अबाउट द सॉलिड वेस्ट. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द लिक्विड वेस्ट फ्रॉम द फूड इंडस्ट्रीज. वेस्ट वाटर फ्रॉम द फूड इंडस्ट्रीज इज हाईली बायोडिग्रेडेबल. इट कॉन्ट्रीब्यूट्स अ वेरी सब्सटैंशियल पोर्शन ऑफ बीओडी लोड इन वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स. तो जो हमारा सॉलिड लिक्विड वेस्ट वाटर होता है फूड इंडस्ट्रीज से, उसकी बीओडी वैल्यू बहुत हाई होती है. ओके, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज प्रोड्यूसेस द लार्जेस्ट वॉल्यूम ऑफ वेस्ट वाटर. एंड शुगर रिफाइनिंग इंडस्ट्रीज, इट प्रोड्यूसेस मेजर सस्पेंडेड सॉलिड्स. तो सस्पेंडेड सॉलिड्स सबसे ज्यादा शुगर इंडस्ट्री के वेस्ट वाटर में होते हैं और वॉल्यूम सबसे ज्यादा फ्रूट्स एंड वेजिटेबल के लिक्विड वेस्ट का होता है. और बीओडी सबसे हाई जो है वो मीट इंडस्ट्री के वेट में वेस्ट जो मीट इंडस्ट्री का वेस्ट लिक्विड है उसमें होता है. पॉल्यूटेंट्स इन द फूड इंडस्ट्री वेस्ट वाटर. फूड इंडस्ट्री से जो वेस्ट वाटर आता है उसमें कौन कौन से पॉल्यूटेंट्स होते हैं? इट मे कंटेन ऑर्गेनिक मैटर, जियोजेनिक पॉल्यूटेंट्स लाइक सेलेनियम फ्लोराइड बोरोन आर्सेनिक. And pollutants can also come from agricultural activities like fertilizers, pesticides. जो plants में डाले जाते हैं ये liquid waste water में भी, जैसे अब fruits में डालते हैं pesticides. Fruits की processing के लिए जब plants में ले जाएंगे वहाँ पर washing करेंगे fruits की, तो जो wash water होता है उसमें भी pesticides हो जाते हैं. So waterborne toxic pollutants, they can include pesticides, पॉलीअरोमैटिक हाइड्रोकार्बन्स, डिसइनफेक्टिंग केमिकल्स, जो भी हम केमिकल्स डालते हैं इंसेक्टिसाइड्स पेस्टिसाइड्स ये सब. नेचुरल फिनोलिक कंपाउंड्स प्रेजेंट इन द फूड्स. व्हाट विल बी द इफेक्ट ऑफ पॉल्यूटेड वेस्ट वाटर ऑन सॉइल? अगर ये जो हमारा वेस्ट वाटर है जिसमें बहुत सारे पॉल्यूटेंट्स हैं इसको सॉइल पर डाल दें, व्हाट विल बी द इफेक्ट? इट विल इंक्रीज द इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ऑफ द सॉइल. इट विल डिक्रीज द पीएच ऑफ द सॉइल.
it will cause the accumulation of heavy metals, and it will increase the absorption of toxic metals in the different parts of plants. तो अगर soil में ये pollutants जाते हैं तो directly फिर ये plants में absorb हो सकते हैं और plants से फिर हमारे food product में जैसे कि crops में या फिर हमारे fruits और vegetables में पहुंच सकते हैं ये pollutants. So that is why ये जो waste water जो food industries से आता है इसको हम directly irrigation के लिए use नहीं कर सकते क्योंकि irrigation में फिर pollutants mix हो जाते हैं soil में. वेस्ट वाटर प्रिवेंशन एंड रिडक्शन, तो हमें क्या ट्राई करना चाहिए कि हम वेस्ट वाटर कम से कम बने हमारी फूड इंडस्ट्री में. सो एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर शुड बी देयर इन प्लांट. रीयूज ऑफ वाटर, तो रीयूज करना पानी को ताकि उसको हम बार बार उसको वेस्ट वाटर ज्यादा ना प्रोड्यूस हो. देन मेंटेनिंग सैनिटरी कंडीशन ऑफ द वाटर बाय क्लोरिनेशन, क्लोरीन डाल के साफ कर सकते हैं वाटर को, वेस्ट वाटर को. देन पीएच को कंट्रोल करके हम वेस्ट वाटर को वेस्ट वाटर को हम सही कर सकते हैं. देन बाय ट्रीटिंग इट विद ओजोन और अल्ट्रावायलेट रेज द वाटर कैन बी ट्रीटेड, तो वो वाटर फिर थोड़ा रीयूजेबल फॉर्म में आ सकता है. और अगर हमें वाटर को प्रॉपरली ट्रीट करना है, वेस्ट वाटर को बिल्कुल ड्रिंकिंग फॉर्म में बनाना है, देन वी हैव टू यूज डिफरेंट काइंड ऑफ ट्रीटमेंट मेथड्स लाइक प्राइमरी ट्रीटमेंट, सेकेंडरी ट्रीटमेंट एंड टर्शरी ट्रीटमेंट्स. इन प्राइमरी ट्रीटमेंट्स वी कैन डू स्क्रीनिंग, सेडिमेंटेशन, एयर फ्लोटेशन, सॉयल रिमूवल एंड ऑयल एंड ग्रीस रिमूवल. प्राइमरी ट्रीटमेंट में हम बड़ी बड़ी इम्प्योरिटीज रिमूव करते हैं वेस्ट वाटर में से. फॉर एग्जाम्पल इन दिस स्लाइड यू कैन सी द स्क्रीनिंग. स्क्रीनिंग में यह है कि स्क्रीन्स लगी हुई होती हैं, उससे छान लेते हैं वाटर को. वाटर इज स्क्रीन, वेस्ट वाटर की स्क्रीनिंग करते हैं. देन लार्ज सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज कैन बी सेपरेटेड. यू कैन सी दैट सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज विल बी रिटेन्ड ऑन द स्क्रीन. सो स्क्रीन्स आर प्रोन टू ब्लाइंडिंग, ब्लॉक हो जाता है ये जो है, जैसे आपकी छन्नी के पोर्स हैं ब्लॉक हो जाते हैं, उसी तरह से जो स्क्रीन के पोर्स हैं दे कैन बी ब्लॉक्ड. देन फैसिलिटीज शुड बी प्रोवाइडेड फॉर द क्लीनिंग ऑफ द स्क्रीन्स एंड रेगुलर क्लीनिंग शुड बी डन. ये जो आपकी स्क्रीन्स हैं, ये जो छन्नी है जिससे छान रहे हैं आप वेस्ट वाटर को, इसको प्रॉपरली, इसको भी आपको रेगुलरली क्लीन करना पड़ता है. सो दैट इज स्क्रीनिंग. अनदर प्राइमरी ट्रीटमेंट इज सेडिमेंटेशन. सेडिमेंटेशन में क्या होता है कि बड़ी बड़ी इम्प्योरिटीज को हम सेटल डाउन कर लेते हैं. वेस्ट वाटर को सेटलिंग टैंक में जब डालते हैं तो उसमें जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं वो आके नीचे वाले पोर्शन में सेटल हो जाते हैं. सो दोज बिग सॉलिड पार्टिकल्स दे विल बी सस्पेंडेड एट द बॉटम एंड यू कैन सी इन दिस फिगर दैट स्क्रेपर ब्लेड्स आर प्रोवाइडेड. स्क्रेपर ब्लेड्स आर प्रोवाइडेड टू रिमूव द सॉलिड मटीरियल्स विच आर सेटलिंग डाउन इन दिस टैंक. तो इस टैंक में जो नीचे सॉलिड सब्सटेंसेस सेटल डाउन हो जाएंगे उसको जो है स्क्रेपर से रिमूव कर लिया जाएगा. तो सॉलिड आउटलेट पर नीचे से जो वेस्ट सॉलिड है वो निकाल लिया जाएगा और जो आपका क्लियर वाटर है वो ऊपर से लिक्विड एफ्लुएंट आउटलेट जहाँ पे है वहां से निकल जाएगा. तो ये आपके सेडिमेंटेशन टैंक्स हैं. इसमें प्रॉपर इसकी डिजाइनिंग होती है कि कितना इसका हमें डायमीटर रखना है, इसमें हमें वेस्ट वाटर किस वेलोसिटी से इसमें डालना है वेस्ट वाटर. सो द फ्लो वेलोसिटीज ऑफ द वेस्ट वाटर इन दीज टैंक्स आर इन द रेंज ऑफ 0.3 मीटर पर सेकेंड. तो सेडिमेंटेशन से भी बहुत सारे सॉलिड पार्ट वेस्ट वाटर से लार्ज सॉलिड पार्टिकल्स जो है वो रिमूव हो जाते हैं. दिस इज ऑयल एंड ग्रीस रिमूवल टैंक. ऑयल एंड ग्रीस रिमूवल टैंक, इसमें आप राइट साइड पे जो फिगर है उसमें यू कैन सी देर इज अ टैंक एंड एट द बॉटम ऑफ द टैंक अ पाइप इज गोइंग इन साइड द टैंक विच हैज लॉट ऑफ होल्स. ये जो होल्स हैं इन होल्स में से एयर की बबलिंग की जाती है. एयर की बबलिंग जब करते हैं तो एयर के बबल्स जो है वो they will start rising upward and they will take the oil droplets also upward.
तो जब ये एयर की बबलिंग होती है उसके बाद सारा ऑयल की लेयर भी ऊपर ऊपर की तरफ फॉर्म हो जाती है. यू कैन सी अ येलो कलर्ड लेयर ऑफ ऑयल एट द टॉप ऑफ दिस वेस्ट वाटर. और उसके बाद ये जो ऊपर से जो है इसको रिमूव कर लिया जाता है, ये जो ऑयल की लेयर है इसको रिमूव कर लिया जाता है. सो दिस इज हाउ ऑयल एंड ग्रीस विल बी रिमूव्ड. तो एयर की बबलिंग करेंगे, एयर के बबल्स जो हैं वो ऑयल के पार्टिकल्स को ऊपर तक ले जाएंगे, ऑयल के पार्टिकल्स सारे ऊपर जब पहुंच जाएंगे तो ऑयल की लेयर को सेपरेट कर लिया जाएगा. सो द रेजिडेंस टाइम इन दीज काइंड ऑफ टैंक्स विल बी 1 आवर. एक घंटे के लिए हमें इस टैंक में इसको रखना पड़ता है. एंड द वेलोसिटीज ऑफ द वेस्ट वाटर विल बी 0.2 to 0.6 meters per second. एंड देन ऑयल लेयर विल बी मैकेनिकली रिमूव्ड फ्रॉम द टॉप. So this is known as the air flotation method. So now we have seen these primary treatment methods, important primary treatment methods. Now coming to the secondary biological treatment methods. Biological treatment methods में हम biological यानी living organisms की मदद लेते हैं. Wastewater को clean करने के लिए हम living desirable microbes की मदद लेते हैं. तो उसमें कौन कौन से सिस्टम्स हैं, लेट अस सी. सो नाउ इन दिस स्लाइड यू कैन सी एनएरोबिक पॉन्ड्स. एनएरोबिक पॉन्ड्स इसमें इसमें देयर इज एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन. तो देयर इज इट इज अ डीप पॉन्ड. ये काफी गहरा है और नीचे आप देखेंगे ये इतना गहरा सा जो पॉन्ड है इसमें सारा सॉलिड जो है वो बॉटम पे स्लज के फॉर्म में सारा नीचे जो है स्लज फॉर्म हो जाता है. और उसके बाद जो आपका लिक्विड है वो ऊपर सारा रहता है. एंड देन गैसेस आर प्रोड्यूस्ड ड्यू टू डिकम्पोजिशन ऑफ दिस एनएरोबिक कंडीशन इज क्रिएटेड. एंड देन डिकम्पोजिशन ऑफ सॉलिड्स एट द बॉटम विल अकर. एंड देन गैसेस विल बी प्रोड्यूस्ड सच एज कार्बन डाइऑक्साइड गैस, मीथेन गैस, अमोनिया गैस. तो इस तरह से ये आपका जो एनएरोबिक पॉन्ड्स हैं उसमें एनएरोबिक कंडीशंस में वेस्ट वाटर में जो सॉलिड्स हैं उसका डिकम्पोजिशन होता है. अब एरोबिक पॉन्ड्स पे भी आ जाते हैं. एरोबिक पॉन्ड्स में दे विल बी डिकम्पोजिशन विल अकर इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन. तो ये एरेटेड लगूनस के फॉर्म में भी होता है. दे आर ऑल्सो नोन एज द स्टेबिलाइजेशन पॉन्ड्स. एल्गी दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर क्लीनिंग आउट द वाटर. तो ये जो वेस्ट वाटर है इसमें एल्गी की मदद से जो हमारी वाटर की गंदगी है उसको क्लीन किया जाता है. ऑक्सीजन इज मेड अवेलेबल फॉर डिकम्पोजिशन. क्योंकि ये एरोबिक है तो इसमें ऑक्सीजन भी होती है और एल्गी की ग्रोथ के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है. जब एल्गी ग्रो करता है, वेस्ट मटीरियल को डिकम्पोज करता है, तो वाटर हमारा क्लीन हो जाता है. सो द ऑप्टिमम एरेशन एंड द डेप्थ ऑफ द depth of these lagoons can be 0.9 to 1.5 meters. Now another very popular method is the activated sludge process. Activated sludge process. So in this process we can see that our waste water is going into the first aeration tank where air is mixed, and after that it is going into clarifier or settler in which the sludge will settle down and some part of the sludge will be recycled back. ये कुछ part जो sludge का कुछ part है उसको recycle कर दिया जाता है. और इसमें जो है आपका microbes की मदद से, microorganisms की मदद से waste sludge का decomposition होता है. और जब waste sludge का decomposition हो जाता है, water clean हो जाता है, then treated water will be obtained. High concentration of microorganisms is maintained in the form of flocks. Suspension is brought about by aeration and agitation. तो इसमें air provide की जाती है और constantly उसमें stirring या agitation किया जाता है. Then part of the sludge underflows from the settler. It is recycled to aeration tank to maintain the biological activity. तो ये sludge को थोड़ा सा recycle आप इसमें देख रहे हैं कि कुछ part sludge का वापस भेज दिया जा रहा है aeration tank में. So ताकि जो है माइक्रोब्स की एक्टिविटी ठीक से चलती रहे, इसलिए ये रिसाइकलिंग की जाती है. ओके,
तो अब इसके बाद नेक्स्ट ट्रीटमेंट मेथड इज द रोटेटिंग बायोलॉजिकल कॉन्टैक्टर्स. इन दिस ऑल्सो माइक्रोऑर्गेनिजम्स आर यूज्ड टू ट्रीट द वेस्ट वाटर. इसमें एक ड्रम होता है एंड ऑन द सरफेस ऑफ दैट ड्रम माइक्रोबियल फिल्म विल ग्रो. माइक्रोब्स जो है वो इस ड्रम के पूरी सरफेस पे ग्रो करते हैं. एंड दिस ड्रम इज सबमर्ज्ड इन द वेस्ट वाटर. 40% ऑफ द ड्रम इज सबमर्ज्ड. तो ये आप देख रहे हैं कि ऑलमोस्ट आधा ड्रम जो है वो उसमें डूबा हुआ है. एंड दिस ड्रम इज रोटेटिंग एट अ स्पीड ऑफ 1.6 रोटेशंस पर मिनट. ड्रम के फॉर्म में इसलिए बिकॉज इट प्रोवाइड्स अ लार्ज सरफेस एरिया. इसका सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होता है और इसमें वाटर और माइक्रो वेस्ट वाटर और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का कॉन्टैक्ट बहुत प्रॉपर होता है जिससे कि माइक्रोब्स इजिली वेस्ट को डिकम्पोज कर लेते हैं. सो दैट इज वाई दिस टाइप ऑफ रोटेटिंग बायोलॉजिकल कॉन्टैक्टर्स आर ऑल्सो यूज. तो ये एक मेथड हो गया लिक्विड वेस्ट वाटर जो फूड इंडस्ट्रीज का है उसको ट्रीट करने का. नेक्स्ट इज द केमिकल कोगुलेशन टैंक. दिस इज द टर्शरी मेथड. अभी तक हमने आपके प्राइमरी और सेकेंडरी ट्रीटमेंट मेथड्स देखे थे. नाउ दिस इज द टर्शरी मेथड्स ऑफ ट्रीटमेंट. तो इसमें केमिकल जो इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर है इट इज ट्रीटेड विद द हेल्प ऑफ सम केमिकल कोगुलेंट्स. ओके सो लाइम और फेरस सल्फेट मे बी एडेड एज अ कोगुलेटिंग एजेंट. और इसको ऐड करने की वजह से कोगुलेंट को ऐड करने की वजह से फ्लॉक्यूलेशन होता है इन विच लार्ज फ्लॉक्स आर फॉर्म्ड. देन द वेस्ट वाटर इज फाइनली सेंट इनटू द सेडिमेंटेशन टैंक वेयर दीज लार्ज फ्लॉक्स कैन सेटल डाउन इजिली बिकॉज स्मॉल पार्टिकल्स विल नॉट सेटल इजिली व्हेन दे आर कोगुलेटेड इन द फॉर्म ऑफ large flocks then they can settle easily. And finally we will obtain the treated wastewater from this last sedimentation tank. Another method for treating of the liquid wastewater is trickling filters. In these trickling filters we can see that they are not very deep. They are only 2 to 3 meter deep but they have a large diameter. ज़्यादा गहरा नहीं है बट ये बहुत इनका डायमीटर काफ़ी ज़्यादा है 7.5 to 15 meters इन डायमीटर. एंड दे आर फिल्ड विद पैकिंग मटीरियल. इसके अंदर ये जो आप राइट साइड पे जो फिगर देख रहे हैं इन दिस फिगर यू कैन सी दैट पैकिंग मटीरियल इज बीइंग फिल्ड इन दिस ड्रम. ये जो आपका लार्ज डायमीटर का ड्रम है उसके अंदर पैकिंग मटीरियल फिल्ड है. दैट पैकिंग मटीरियल मे बी सम काइंड ऑफ पोरस मटीरियल लाइक क्रश्ड स्टोन्स जैसे कंकर होते हैं छोटे छोटे पत्थर हैं. दोज आर फिल्ड और वेस्ट वाटर को ऊपर से इसमें स्प्रे किया जाता है. व्हेन वेस्ट वाटर इज स्प्रेड इट विल ट्रिकल डाउन इनटू द बॉटम ऑफ द टैंक. एंड दिस ऑन द सरफेस ऑफ दिस पैकिंग मीडिया ऑन द सरफेस ऑफ दीज स्मॉल स्टोन्स द माइक्रोब्स विल ग्रो एंड दोज माइक्रोब्स दे विल कॉज द डिकम्पोजिशन ऑफ द ऑर्गेनिक वेस्ट ऑफ द liquid water. So we have discussed liquid waste also, and next we will discuss about the air pollution by the food industries, gaseous waste from the food industries. So gaseous waste is generated due to combustion of fuel for power generation. Food industries mein hame heating ki zarurat hoti hai, combustion karna padta hai cooking ke liye, to usme पॉल्यूशन एयर ये पॉल्यूटिंग गैसेस जो है प्रोड्यूस होती हैं. क्लीन फ्यूल मस्ट बी यूज्ड इन केस ऑफ डायरेक्ट फायरिंग. जब हम डायरेक्टली फूड मटेरियल को फायर में वो कर रहे हैं तो उस वक्त क्लीन फ्यूल हमें यूज करना है ताकि ज़्यादा वेस्ट गैसेस जो है प्रोड्यूस ना हो. फॉर एग्जाम्पल रोस्टिंग करते हैं जब ड्राइंग करते हैं तो फूड डायरेक्टली जो है हॉट एयर से कॉन्टैक्ट में आ रहा है तो वहाँ पे क्लीन होनी चाहिए. जो फ्यूल है हमारा वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए ताकि पोल्यूशन जनरेट ना हो. एग्रीकल्चर एंड लाइफ स्टॉक सेक्टर्स आर द मेजर कंट्रीब्यूटर्स ऑफ अमोनिया एंड नाइट्रोजिनस कंपाउंड एमिशंस. जनरेशन ऑफ एयर पोल्यूटेंट्स ड्यूरिंग वेरियस फूड प्रोसेसिंग ऑपरेशंस. तो यहाँ पे इन दिस टेबल यू कैन सी प्रोसेसिंग ऑपरेशंस एंड द पोल्यूटेंट्स विच आर जनरेटेड.
So during mechanical handling like size reduction or conveying, जैसे हम फ्रूट्स की चॉपिंग करते हैं या हम ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, तो उसमें पार्टिकुलेट्स और ओडर्स और वोलेटाइल सब्सटेंसेस जनरेट होती हैं। सेकंड जो है वो आपका थर्मल प्रोसेसिंग लाइक रोस्टिंग और ड्राइंग और फ्राइंग कुकिंग। इन दिस केस ऑल्सो पार्टिकुलेट्स एंड ओडर्स यानी कि स्मेल जनरेट होती है, तो धुआं भी जनरेट होता है और स्मेल भी जनरेट होती है। देन नेक्स्ट इज प्रिजर्विंग एंड फ्लेवरिंग। इन दिस केस ऑल्सो पार्टिकुलेट्स, सल्फर ऑक्साइड्स, ओडर्स एंड पॉली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स आर जनरेटेड। ड्यूरिंग एक्सट्रैक्शन एंड रिफाइनिंग ऑल्सो हाइड्रोकार्बन, ओडर्स एंड क्लोरिनेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर जनरेटेड। एंड ड्यूरिंग द पीलिंग ऑफ द फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स क्लोरिनेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर जनरेटेड। सो दीज आर गैसियस वेस्ट विच आर प्रोड्यूस इन द डिफरेंट फूड इंडस्ट्रीज। तो फूड इंडस्ट्रीज में जब भी हम प्रोसेसिंग कर रहे होते हैं, ये स्टेप्स होते हैं, इन स्टेप्स में गैसियस वेस्ट या एयर पॉल्यूटेंट्स ये वाले जनरेट होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सम पार्टिकुलेट्स आर रिलीज ड्यूरिंग रोस्टिंग। रोस्टिंग में ये पार्टिकुलेट्स जो है जनरेट हो रहे हैं। पार्टिकुलेट्स आर ऑल्सो प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग हैंडलिंग ऑफ द ग्रेन्स। ये आप देख रहे हैं कि डस्ट पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल्स तो ये बिल्कुल ये होते हैं, जनरेट होते हैं। एयर पॉल्यूशन बाय एग्रीकल्चर सेक्टर। अब इंडस्ट्री के बाद हम बात करते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में। एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या क्या एयर पॉल्यूटेंट्स जनरेट हो सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल अमोनिया एमिशंस एंड देयर कॉन्ट्रीब्यूशन टू एसिड रेन। अमोनिया जो है आपका फर्टिलाइजर्स की वजह से, और जब हम प्लांट्स में जब हम सारी स्प्रेइंग वगैरह करते हैं तो वहाँ पे अमोनिया जनरेट होता है। एंड दिस पॉल्यूशन नेगेटिवली इम्पैक्ट्स टू डिफ्यूजन, सेटलिंग एंड प्रेसिपिटेशन। इसकी वजह से फिर एसिड रेन होती है अमोनिया की वजह से, बिकॉज अमोनिया कंटेन्स नाइट्रोजन एंड दिस नाइट्रोजन इट गोज इन टू द वाटर वेपर्स, और वाटर वेपर्स के साथ मिलके वो नाइट्रिक एसिड बनता है और फिर उसके बाद वो रेन के साथ हमारी अर्थ पे आता है। देन एरोबिक डिकम्पोजिशन ऑफ बायोमास प्रोड्यूसेस कार्बन डाइऑक्साइड गैस, वाइल एनएरोबिक डिकम्पोजिशन प्रोड्यूसेस मीथेन। एग्रीकल्चर सेक्टर में अगर हम देखें, जो बायोमास होता है हमारा, उसको एरोबिक कंडीशंस में जब डिकम्पोज करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है, और एनएरोबिक कंडीशंस में जब डिकम्पोज करते हैं तो मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है। नाइट्रोजन ऑक्साइड इज ऑल्सो प्रोड्यूस बाय बायोलॉजिकल नाइट्रिफिकेशन एंड डीनाइट्रिफिकेशन। देन टिलिंग ऑफ द एग्रीकल्चरल फार्म्स, जब हम टिलिंग करते हैं, हल जब चलाया जाता है खेत में, तो उससे क्या होता है कि इट कॉजेज द सॉयल अलॉन्ग विद हैवी मेटल्स ट्रेस एलिमेंट्स टू बी ब्लोन अवे एंड मिक्स इन टू द एयर। तो सॉयल उड़ने लगती है, जब हल चलता है तो मिट्टी उड़ती है और उससे पॉल्यूटेंट्स एयर में मिक्स होते हैं। इंटेंसिफिकेशन ऑफ एग्रीकल्चर हैज एडवर्स इफेक्ट्स। ओवर यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स, रॉन्ग टाइमिंग ऑफ दर एप्लीकेशंस, स्प्रेइंग ऑफ पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, बर्निंग ऑफ क्रॉप रेजिड्यूज, दीज मे कॉज क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीजेस। जब एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज बढ़ती हैं, फर्टिलाइजर्स हम बहुत ज़्यादा यूज करने लगते हैं, बार बार डालने लगते हैं, पेस्टिसाइड्स इंसेक्टिसाइड्स बार बार डालने लगते हैं, या फिर हम जो हमारा जो एक्सेस क्रॉप है उसको क्रॉप, या फिर जो भूसा वगैरह है उसको जलाया जाता है, जैसे कि आप देखते हैं दिल्ली में स्मॉग प्रोड्यूस होता है, जब वो हरियाणा में खेत में जो भूसे को जलाया जाता है तो उसके बाद वो दिल्ली में स्मॉग पूरा आता है, तो वो भी एक एयर पॉल्यूशन जो है एग्रीकल्चर सेक्टर की वजह से जनरेट हुआ है। फार्म मशीनरी प्रोड्यूसेस सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ एयर प्रोड्यूशन पॉल्यूशन। ये जो ट्रैक्टर्स वगैरह होते हैं इसमें धुआं खूब निकलता है। दिस एयर पॉल्यूशन रिजल्ट्स इन एसिड रेन विच करोड्स फार्म मशीनरी। तो ये जो एयर पॉल्यूशन होता है इसकी वजह से एसिड रेन होती है। एसिडिफिकेशन ऑफ सॉयल ऑल्सो रिजल्ट्स इन द डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचुरल माइक्रोफ्लोरा। अब सॉयल में भी एसिड मिक्स होने लगते हैं ये, और सॉयल का पीएच जो है डिक्रीज होने लगता है, उससे बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं और उससे हमारे प्लांट्स डिस्ट्रॉय होने लगते हैं।
If wastewater is used for irrigation, large amount of heavy metals and organic contaminants get mixed into the soil. So as we have discussed, जब हम liquid waste water की बात कर रहे थे, तो liquid waste water जो है, उसको irrigation के लिए इसलिए नहीं use करते, क्योंकि वो soil में सारे contaminants mix हो जाएंगे, और soil से फिर food में mix हो जाते हैं. Now, air pollution by livestock sector. Livestock housing is a source of ammonia. जहाँ पे जानवरों को रखा जाता है, वहाँ पे ammonia gas काफी produce होती है, because of the production of excreta from animal. Animals के excreta की वजह से lot of ammonia is generated and carbon dioxide gas is generated from the respiration of animals. And H2S gas is generated due to the anaerobic fermentation of manure. So a lot of air pollution occurs where the animals are kept. Particulate matters, for example, dust, toxins, microbes, then feathers, animal skins, feed and bedding. So solid waste pollution is also occurring. And then overcrowding of animals worsens the problem of air pollution and odor problems. Agar hum ek पर्टिकुलर एरिया में बहुत सारे एनिमल्स को एक साथ रख देते हैं, तो उसमें वहाँ पे पॉल्यूशन ज़्यादा क्रिएट होता है और स्मेल की प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होती है. मीट एंड स्लॉटर हाउसेस वेस्ट आर हाईली प्यूट्रिसेंट एंड मैल ओडोरस. मीट और स्लॉटर हाउस के वेस्ट जो है, उसमें बहुत ज़्यादा स्मेल की प्रॉब्लम होती है. इन दिस स्लाइड यू कैन सी दैट पीपल आर वर्किंग इन द मीट इंडस्ट्री एंड दे आर वियरिंग द मास्क बिकॉज दे कैन नॉट stand in that bad smell conditions. Grain industry is one of the largest source of dust emissions. Grain industry, जो cereal grains की industry है, उसमें सब use होती है. Dust comes in the category of nuisance. They are known to produce allergenic reactions in sensitive individuals. तो बहुत धूल उड़ती है cereal grains या अनाज की जो industry है, उसमें धूल बहुत उड़ती है, और उससे क्या है कि एलर्जी प्रॉब्लम्स बहुत सारे लोगों को हो सकती हैं, जो लोग वहां पे काम कर रहे हैं उनको. सल्फर डाइऑक्साइड एमिशंस कैन अकर फ्रॉम फ्रूट एंड वेजिटेबल सल्फरिंग. फ्रूट एंड वेजिटेबल इंडस्ट्री से सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है. ऑल्दो द एमिशंस फ्रॉम द फूड इंडस्ट्री इज वेरी लो बट रिलेटिवली पॉइंट सोर्सेज बट देयर लोकलाइज्ड इम्पैक्ट मे बी सिग्निफिकेंट. तो हमने देखा दैट एग्रीकल्चरल सेक्टर प्रोड्यूसेस अ लॉट ऑफ गैसियस वेस्ट, बट फूड प्रोसेसिंग सेक्टर प्रोड्यूसेस लिटिल अमाउंट ऑफ गैसियस वेस्ट. इट प्रोड्यूसेस मोर सॉलिड एंड लिक्विड वेस्ट एज कम्पेयर टू द गैसियस वेस्ट. वॉट आर द पोटेंशियल टॉक्सिक एयर पोल्यूटेंट्स दैट कैन बी प्रोड्यूस इन द फूड इंडस्ट्रीज? पॉली न्यूक्लियर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स फ्रॉम स्मोक हाउसेज. स्मोक हाउसेज में स्मोक हाउसेज दे आर यूज फॉर स्मोकिंग ऑफ द मीट. मीट को स्मोक से ट्रीट किया जाता है, मीट को प्रिजर्व करने के लिए. फॉर प्रिजर्विंग द मीट वी ट्रीट इट विद स्मोक. इन दोज स्मोक हाउसेज PAH कंपाउंड्स आर प्रोड्यूस्ड विच आर टॉक्सिक. क्लोरिनेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग एक्सट्रैक्शन एंड पीलिंग ऑपरेशंस इन द फूड इंडस्ट्रीज. पेस्टिसाइड्स एंड अदर टॉक्सिक कंपाउंड्स आर एमिटेड ड्यूरिंग रोस्टिंग एंड ड्राइंग ऑपरेशन. सो दीज एलर्जेनिक मटीरियल्स आर ऑल्सो प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग ग्रेन प्रोसेसिंग. Sorry. During dry sulfuring of fruits, they are treated with sulfur dioxide fumes. And during wet sulfuring of fruits, they are treated with sulfite solutions. So why we are treating the fruits and vegetables with sulfur? Why we are treating it with dry sulfur or wet sulfur? Because after cutting the fruits and vegetables, they start to turn brown. जब भी हम काट के रख देते हैं फ्रूट्स या वेजिटेबल को, तो वो ब्राउन होने लगता है. फॉर एग्जाम्पल्स, इफ़ यू कट एन एप्पल एंड यू कीप इट इन एयर फॉर सम टाइम, इट विल स्टार्ट टर्निंग ब्राउन. तो एप्पल या दूसरे फ्रूट्स को आप काट के रखते हैं तो ब्राउन होने लगते हैं. तो इस वजह से उसकी ब्राउनिंग को रोकने के लिए, टू प्रिवेंट दैट ब्राउनिंग, वी कैन ट्रीट इट विद ड्राई सल्फर और वेट सल्फर. तो इससे ब्राउनिंग तो रुक जाती है, इट विल प्रिवेंट ब्राउनिंग, बट it will cause the production of sulfur dioxide gas in the air. So air pollutant jo hai sulfur dioxide gas, wo produce ho jati hai. To browning ruk jati hai sulfur se, lekin
एयर पोल्यूशन जनरेट हो जाता है. पॉलीन्यूक्लियर एरोमेटिक कंपाउंड्स, दे आर वेरी डेंजरस. दे आर फॉर्म्ड ड्यूरिंग द कंबस्शन ऑफ फॉसिल फ्यूल्स एंड दे आर नॉट सॉल्युबल इन वाटर. दे हैव लो वेपर प्रेशर्स. एंड द एग्जाम्पल्स ऑफ पॉलीन्यूक्लियर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स इंक्लूड एंथ्रासीन, बेंज ए एंथ्रासीन, बेंजो ए पाइरीन. And they are very dangerous, these kind of compounds. They are very dangerous. They are carcinogenic, yani ke they can cause cancer. Mutagenic, they can cause mutations in our cells. And they are also teratogenic, genetic. So they cause genetic changes. So ye jo aapke polynuclear aromatic compounds hai, they are very dangerous because they can cause genetic changes in our body. They are mainly produced during smoking of food products. जैसे कि अभी बताया था, आई हैव टोल्ड यू लाइक मीट इज ट्रीटेड विद स्मोक टू प्रिजर्व इट. सो इन दैट केस पॉलीन्यूक्लियर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स आर डेवलप्ड विच आर डेंजरस. दे कैन ऑल्सो कॉज इरिटेशन इन द आईज. देन सम क्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन्स आर ऑल्सो प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द एक्सट्रैक्शन ऑफ कैफीन फ्रॉम कॉफी, during extraction of cocoa butter, during extraction of the substances from soybeans, and during peeling of the fruits and vegetables. तो कुछ आपके कुछ cases हैं जहाँ पे हम extract कर रहे हैं, जैसे कि coffee से caffeine extract करते हैं, cocoa beans में से cocoa butter extract करते हैं, soybeans में से अलग अलग compounds extract करते हैं. तो जब ये extraction कर रहे होते हैं तो chlorine compounds are released in the air. And these chlorine compounds, they can cause air pollution. Solvents such as trichloroethylene, methylene chlorides, they are used. But the migration of solvent in the product is the main problem. So solvent jo use kar rahe hain, wo bhi jab extraction karte hain hum kuch compounds ka, to solvent use karna padta hai. That solvent is also toxic. And the residue of the solvent should not remain in the food product. Next one is the odor emissions. Odor means smell. So smell ki problems bhi food industries mein kafi rehti hai. For example, some particulates are produced by condensation of vapors. Such particulates complicate the problem of destroying the off odors. Bad smell ko hume khatam karna hota hai. We have to remove the bad smell. Odors are generated during slaughtering, drying, roasting, smoking, cooking. Jab hum ड्राइंग कर रहे हैं, फ्राइंग कर रहे हैं, कुकिंग कर रहे हैं, तो स्मेल जनरेट होती है. एनएरोबिक डाइजेशन, या जब फर्मेंटेशन हो रहा होता है, जब वेस्ट का डिकम्पोजिशन हो रहा होता है, तब भी स्मेल जनरेट होती है. सल्फर कंपाउंड्स की वजह से स्मेल जनरेट होती है. बिलो थ्रेशोल्ड कंसंट्रेशन द ओडर कैन नॉट बी परसीव्ड. अगर थ्रेशोल्ड कंसंट्रेशन से कम है उसकी कंसंट्रेशन, तो ओडर जो है वो डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे, आपको स्मेल आएगी नहीं. तो अगर थ्रेशोल्ड कंसंट्रेशन से कम कंसंट्रेशन है, देन द स्मेल विल नॉट बी डिटेक्टेड. थ्रेशोल्ड वैल्यूज वेरी अमंग इंडिविजुअल्स बिकॉज ऑफ वेरिएशन इन द सेंसिटिविटीज. किसी इंडिविजुअल में ज्यादा सेंसिटिव नोज है, किसी इंडिविजुअल की नोज जो है वो कम सेंसिटिव है, तो थ्रेशोल्ड विल वेरी फॉर एवरी पर्सन टू पर्सन. व्हेन ओडरस मटीरियल्स आर इन मिक्सचर्स, दे मे हैव एंटागोनिस्टिक और साइनर्जिस्टिक इफेक्ट्स. दो चीजों की स्मेल अगर आपस में मिक्स हो जाए, तो हो सकता है वो बढ़ के आ जाए स्मेल. और दो चीजों की स्मेल अगर आपस में मिक्स हो जाए, कभी कभी क्या होता है, डिक्रीज हो जाती है दूसरे की स्मेल. तो एंटागोनिस्टिक और साइनर्जिस्टिक इफेक्ट दोनों हो सकता है स्मेल में. एक दूसरे की स्मेल को इंक्रीज भी कर सकते हैं और एक दूसरे कंपाउंड्स की स्मेल को डिक्रीज भी कर सकते हैं. तो स्मेल जो है ये एक आपका लॉगरिथमिक फंक्शन से वो होती है. तो इसमें क्या है कि थोड़ा सा कंसेंट्रेशन बढ़ती है तो स्मेल भी डायरेक्टली उसकी बढ़ जाती है. The concentration of odor in a gas sample is defined by the volume of odor-free air required to dilute a unit volume of odorous gas mixture. So, हमें यहाँ पे करना क्या है? We have to remove the odor. So, what we can do? We have to remove the odor compounds. We have to collect the odor compounds and remove them. And we have to mix the fresh air to dilute it. When you will dilute it with fresh air, the smell will decrease. तो हम कितना डाइल्यूट करें, कितनी, हाउ मच फ्रेश एयर शुड वी एड सो दैट द
द कंसेंट्रेशन ड्रॉप्स बिलो द थ्रेशोल्ड वैल्यू, तो उसकी कंसेंट्रेशन थ्रेशोल्ड वैल्यू से कम हो जाए, कितनी हम उसमें फ्रेश एयर मिक्स करें जिससे थ्रेशोल्ड वैल्यू से उसकी कंसेंट्रेशन कम हो जाए, तो इस तरह से हम मेजर करते हैं कि कितना उसमें ओडर पोल्यूशन कितना ज़्यादा उसमें है। तो ओडर कंट्रोल करने के लिए बहुत सारी टेक्निक्स हैं, जैसे कि हमने बताया कि वी कैन डाइल्यूट द एयर विद फ्रेश एयर, उससे स्मेल चली जाती है। वी कैन कैप्चर द गैसेस एंड वेपर्स, गैसेस और वेपर्स को किसी बंद एरिया में हम क्लोज कर दें, बंद कर दें, तो एयर फिर एयर में स्मेल फैलती नहीं है। तो जैसे कुकिंग कर रहे हैं, अगर हम ढांक के करते हैं, कुकिंग इन क्लोज्ड वेसल्स, देन द ओडर विल नॉट बी, ओडर विल नॉट स्प्रेड। तो जो आपके इक्विपमेंट की डिजाइनिंग है, इट शुड बी गुड इन अ वे सो दैट द प्रॉब्लम ऑफ ओडर विल बी रिड्यूस्ड। देन लीकेजेस फ्रॉम द इक्विपमेंट शुड बी मिनिमाइज, देर शुड बी नो लीकेज ऑफ गैसेज फ्रॉम द इक्विपमेंट। अगर इक्विपमेंट में से लीक होती है गैसेस, तो स्मेल जो है वो स्प्रेड हो जाती है। प्रॉपर सैनिटेशन प्रैक्टिसेस शुड बी फॉलोड टू रिड्यूस द प्रोडक्शन ऑफ ओडर्स। अगर हम सफाई से प्रोसेसिंग करेंगे तो स्मेल जो है वो प्रोड्यूस नहीं होगी। तो इन दिस स्लाइड यू कैन सी देर आर सम टेक्निक्स फॉर रिमूवल ऑफ ओडर, फॉर रिमूवल ऑफ स्मेल। स्मेल को रिमूव करने के लिए या ओडर को रिमूव करने के लिए कुछ टेक्निक्स यहाँ पे दिखाई गई हैं। फॉर एग्जाम्पल, स्क्रबिंग विद वाटर, एब्जॉर्प्शन ऑफ ओडरस कंपाउंड्स ऑन केमिकल्स। कुछ कंपाउंड्स होते हैं जो स्मेल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, NaOH, Na2CO3, H2SO4, दीज कंपाउंड्स कैन एब्जॉर्ब द डिफरेंट बैड स्मेल्स। एब्जॉर्प्शन बाय एक्टिवेटेड कार्बन, एक्टिवेटेड कार्बन पे भी बैड स्मेल जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती है। तो इस तरह से हम स्मेल की प्रॉब्लम को रिड्यूस कर सकते हैं। वी कैन रिड्यूस द प्रॉब्लम ऑफ ओडर और स्मेल बाय एब्जॉर्बिंग द ओडर इन ऑन डिफरेंट सब्सटेंसेस। देन देर आर सम अदर टेक्निक्स ऑल्सो, थर्मल ऑक्सीडेशन और इंसिनरेशन ऑफ मैलोडोरस वेपर्स। तो ये जो बैड स्मेल के जो वेपर्स हैं उसको जला देते हैं। सो इट इज डन एट 650 to 750 डिग्री सेल्सियस। तो इसमें बहुत ज़्यादा हीट चाहिए होती है ताकि हम बैड स्मेल वाली जो एयर है उसको बर्न कर दें। वी कैन बर्न द एयर विच कैरीज बैड स्मेल। ओके, देन देयर इज आल्सो रिक्यूपरेटिव ऑक्सीडाइजर्स। नामी बोलाइब बाबा, फोटो उठि बोलाइब। प्लीज म्यूट योर माइक। ओके, रिक्यूपरेटिव ऑक्सीडाइजर्स इन दिस केस दे ट्रीट द वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स with a high level of particulates. Okay, then there is regenerative thermal oxidizers. They are used for processes that generate lower volatile organic compounds. So jab volatile organic compounds kam hote hain tab regenerative thermal oxidizers use karte hain, aur isse hamari energy bhi save hoti hai aur bad smell bhi chali jati hai. Then next method is the catalytic oxidizers. They are used for air streams with low stable volatile oxide volatile organic compounds. तो जब volatile organic compounds कम होते हैं तो catalytic oxidizers में उसको oxidize किया जाता है, तो bad smell खत्म हो जाती है। catalyst की presence में oxidation किया जाता है। last method is the chemical oxidation of the malodorous substances. किसी chemical के through हम bad smell को oxidize कर दें। so oxidize कौन से chemical से हम bad smell को oxidize कर सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल, सोडियम हाइपोक्लोराइड, पोटेशियम परमैंगनेट, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ओजोन, क्लोरीन, ये सब कंपाउंड्स हैं। दीज आर द कंपाउंड्स विच कैन ऑक्सीडाइज द बैड स्मेलिंग सब्सटेंसेस। इंसिनरेशन और बर्निंग इज सूटेबल फॉर स्मॉल वॉल्यूम ऑफ गैसेस। जब हमारे पास बैड स्मेल वाली थोड़ी सी गैस है तो हम उसको बर्न करके ट्रीट कर सकते हैं। उसमें बर्निंग में ज़्यादा हीट नहीं चाहिए होगी, so we can treat it that way. Absorption is suitable for gas stream at ambient temperatures after removing solids. Absorption या adsorption कब करेंगे? Adsorption जब करते हैं, पहले हम जो हमारी air है, polluted air है, उसमें से solid pollutants को remove कर लेते हैं,
उसके बाद बैड स्मेल को रिमूव करने के लिए एड्सॉर्प्शन करते हैं. मल्टी स्टेज स्क्रबर्स आर यूज विद डिफरेंट एड्सॉर्बेंट्स. मल्टी स्टेज स्क्रबर्स में अलग अलग एब्सॉर्बेंट्स यूज किए जाते हैं. इन कंटिन्यूस मूविंग बेल्ट कन्वेयर ड्रायर्स द मैक्सिमम रेट ऑफ रिलीज ऑफ ऑडर्स अकर्स इन द फर्स्ट ड्राइंग सेक्शन. ड्रायर में जो स्मेल्स निकलती हैं उसमें फर्स्ट सेक्शन में जो पहला ड्रायर का पहला सेक्शन है उसमें इंसिनरेशन या बर्निंग से बैड स्मेल रिमूव की जाती है, और आगे वाले सेक्शंस में जो आपका केमिकल ट्रीटमेंट से उससे स्मेल रिमूव की जाती है, फॉर एग्जांपल सोडियम हाइपोक्लोराइड और पोटेशियम परमैंगनेट से. तो जो आपके द ड्रायर्स विच हैव मेनी जोन्स ऑफ ड्राइंग, इन द फर्स्ट जोन यू कैन यूज इंसिनरेशन टू ट्रीट द बैड स्मेल, एंड इन द फर्दर सब्सिक्वेंट जोन्स ऑफ द ड्रायर वी कैन यूज chemicals such as sodium hypochlorite or potassium permanganate. Now what can be the different impacts of air pollution? Because of the activities such as food production, preparation, waste management, many impacts can be seen on the environment. For example, global warming, particulate matters, photochemical ozone formation. So these are the undesirable effects. Food industries turn usually serene and harmonious surroundings to distorted, disfigured areas with poor aesthetic qualities due to emissions or pollutants, dust, odor, etc. तो food industry से जो waste आता है उसकी वजह से हमारी surroundings जो है वो गंदी लगने लगती हैं. जो साफ सुथरा area जो है वो उसके बजाय अगर कहीं पे solid waste हम ढेर लगा दें, वहाँ मक्खियाँ भी हैं, तो वो उस सराउंडिंग्स के जो आपके एस्थेटिक है उसका जो लुक है उसको ख़राब कर देता है. स्मेल की वजह से उस वहाँ पे खड़े नहीं हो सकते. तो और सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो है प्लांट्स को अफेक्ट करती है, इट विल अफेक्ट द प्लांट्स. नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस आल्सो अफेक्ट द प्लांट्स. देन ड्यू टू फाइटोकेमिकल पॉल्यूटेंट्स दे विल रिड्यूस द विजिबिलिटी ऑफ द एयर. दैट मीन्स the visibility will be decreased and you will not be able to see properly. तो जैसे fog या smog जब produce होता है pollution की वजह से तो उसमें visibility खत्म हो जाती है. So establishment of food industries result in a loss of agricultural land, loss of vegetation, migration of farmers to seek alternative sites. तो ये सारे issues आते हैं जब pollution generate होता है food industry से. Some kind of noise pollution is also produced in the food industries, like lot of sounds which can be annoying, stressful and damaging. Food industries produce noise pollution of the order of 60 to 115 decibels. So noise pollution jo food industry se hota hai wo 60 se 115 decibel ki range mein hota hai. Milling and other processing machines, diesel engine, transport trucks, they generate noise and vibrations. Machines jab chalti hain, ट्रैक्टर्स और ट्रक्स ये सब जब चलते हैं, देन नॉइज पॉल्यूशन इज क्रिएटेड. इट मे रिजल्ट इन टेम्पररी और परमानेंट हियरिंग लॉस. इट डिस्टर्ब्स अ कॉन्वर्सेशन. इट इंटरफियर्स विद स्लीप एंड वर्क, एंड इट प्रोमोट्स हाई ब्लड प्रेशर एंड नर्वस डिसऑर्डर्स. नॉइज पॉल्यूशन की वजह से क्या क्या होता है? सुनने की शक्ति जाती रहती है. आप नॉर्मल लोगों से कॉन्वर्सेशन नहीं कर सकते, बातचीत नहीं कर सकते. जब बहुत सारी मशीनें चल रही होती हैं वहाँ बहुत ज़्यादा आवाज़ होती है, यू कैन नॉट टॉक प्रॉपरली. आप सो नहीं सकते, काम नहीं कर सकते अगर बहुत ज़्यादा नॉइज पॉल्यूशन होता है. एंड इट कॉजेज हाई ब्लड प्रेशर, नर्वस डिसऑर्डर्स. सो देयरफॉर वी हैव टू प्रमोट ग्रीन टेक्नोलॉजी फॉर फूड इंडस्ट्रीज. सो व्हाट इज द ग्रीन टेक्नोलॉजी फॉर फूड इंडस्ट्रीज? प्रिवेंटिंग वेस्ट इज बेटर देन क्रिएटिंग इट. सो द फर्स्ट प्रिंसिपल विच वी हैव टू फॉलो इज we have to prevent the production of the waste. तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वेस्ट मटीरियल प्रोड्यूस हो जाए उसके बाद हम ट्रीटमेंट का सोचें. हमें शुरू से ही सोचना है कि कम से कम वेस्ट प्रोड्यूस हो. डिजाइन सो एज टू मैक्सिमाइज द इकोनॉमी इन द प्रोसेस. हमारे प्रोसेस का डिजाइन जो होना चाहिए ऐसा होना चाहिए कि वेस्ट कम से कम जनरेट हो. सिंथेसाइज इन वेस्ट दैट जनरेट लिटिल और नो टॉक्सिक सब्सटेंसेज. टॉक्सिक सब्सटेंसेस प्रोड्यूस नहीं होनी चाहिए. यूज रेन्यूएबल रॉ मटेरियल्स फॉर द प्रोसेस. रॉ मटेरियल्स जो भी हम यूज कर रहे हैं रेन्यूएबल यूज करने चाहिए.
avoid unnecessary derivatization in a process, use catalyst selective rather than stoichiometric reagents, design products that are efficient in function yet not toxic. So by keeping these points in mind, we can reduce the pollution generated by the food industries. Reduce or even avoid auxiliary substances like solvents wherever possible. Solvent kam se kam use karna chahiye. Minimize energy requirement for the process. To hume energy requirement bhi decrease karna chahiye. Ki hum zyada se zyada hum apna process jo hai room temperature pe kare taki hume heating ki aur energy ki zarurat na pade. Design processes that will degrade or break down at the end of their function. इस तरह के प्रोडक्ट्स बनाएं जो लास्ट में अपने आप इजीली डिकम्पोज हो सके. मॉनिटर द प्रोसेस यूजिंग रियल टाइम एनालिटिकल टेक्निक्स. प्रॉपरली मॉनिटर करेंगे प्रोसेस को किस पॉइंट पे वेस्ट जनरेट हो रहा है. प्लान एंड चूज सच दैट द पोटेंशियल हैजर्ड्स इन अ प्रोसेस आर मिनिमल. हैजर्ड्स शुड बी मिनिमल, यानी कि कम से कम हैजर्ड जनरेट होना चाहिए फूड इंडस्ट्री में. एनर्जी कंजम्पशन किस तरह से मिनिमाइज कर सकते हैं. How can we minimize the energy consumption? By optimizing the existing process. हमारे पास जो already existing process है उसको हम optimize कर सकते हैं. By recovery of energy liberated during a process. Energy जो है उसको हम recover करके फिर से use कर सकते हैं. By intensifying the existing process. कोई process है उसको हम और ज़्यादा intense condition में हम run करें तो हमारा एनर्जी सेव हो जाएगी. बाय मॉडिफाइंग द होल प्रोसेस, पूरे प्रोसेस को ही मॉडिफाई कर दें, एनर्जी कम यूज होगी. बाय इम्प्रूव्ड डिजाइन ऑफ इक्विपमेंट, जो हमारा इक्विपमेंट है उसकी डिजाइनिंग इस तरह से हो कि एनर्जी कम यूज हो. फॉर एग्जांपल जैसे इंसुलेशन, डोर सील्स, लीक्स और ट्रैप्स को कम करना. इस तरह से जब करते हैं देन देयर वुड बी मिनिमम एनर्जी कंजम्पशन. बाई प्रोडक्ट्स एंड को प्रोडक्ट्स, ये दोनों जनरेट होते हैं. दीज आर प्रोड्यूस्ड एज अ रिजल्ट ऑफ प्रोसेसिंग. सो फॉर एग्जाम्पल द बाई प्रोडक्ट्स आर दोज प्रोडक्ट्स विच आर प्रोड्यूस्ड अनइंटेंशनली एंड को प्रोडक्ट्स दे आर प्रोड्यूस्ड इंटेंशनली. तो इसका मतलब है कि को प्रोडक्ट्स जो हम जानबूझ के बना रहे हैं और बाई प्रोडक्ट्स जो हैं वो अनजाने में अनइंटेंशनली प्रोड्यूस हो जाते हैं, लेकिन इनकी इकोनॉमिक वैल्यू होती है और इससे हम इकोनॉमिक बेनिफिट यूज कर सकते हैं. बाई प्रोडक्ट्स को फेंकते ही नहीं है या को प्रोडक्ट्स को फेंकते नहीं है बिकॉज दे हैव इकोनॉमिक वैल्यू. सो दे विल हेल्प इन मिनिमाइजेशन ऑफ द वेस्ट. प्रोसेस में हम क्या चेंजेस कर सकते हैं, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन को रिड्यूस कर लें. वी कैन रिड्यूस द ट्रांसपोर्टेशन एंड हैंडलिंग. वी कैन मिनिमाइज द यूज ऑफ रिसोर्सेज थ्रू टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन. नई टेक्निक्स यूज करके नया प्रोसेस यूज कर सकते हैं. Minimize the number of unit operations involved in the process. For example, in this slide you can see two processes hain. Ek upar ek process hai, ek niche hai. At the top you can see in this process there are many steps. Plant material is subjected to drying, shredding, then extraction, then evaporation, and finally you will obtain extract. So there are four steps in first case. In second case, what you can see, there is only extraction by supercritical carbon dioxide. There is just one step. So energy kis mein zyada use hogi? In which case? In case one or case two? In which case more energy will be required? So we can see that minimum energy will be used in the second case. That is why the second case will be preferable. Okay. And finally, the product will be formed, and we have to aim for non-denatured or biodegradable product. So, हमें ये try करना चाहिए कि हमारा जो product है, it should be biodegradable. Allergic substances नहीं होने चाहिए, toxic pollutants नहीं होने चाहिए, microbiological contaminants नहीं होने चाहिए. So, our products should be biodegradable. It should be safe. So, finally, we can say to summarize it. That food industries and allied sectors are substantial contributors to the production of solid waste, liquid waste and gaseous waste. काफी ज़्यादा significant quantities में solid waste, liquid waste, gaseous waste food industries से produce होता है. Various technologies are available for controlling of solid waste, water pollution and air pollution, but these technologies should be modified and developed
फॉर यूज इन द स्पेसिफिक फूड इंडस्ट्री. हर फूड इंडस्ट्री के सेक्टर के लिए हमें अलग अलग टेक्निक यूज करनी पड़ती है. फॉर एग्जाम्पल, अगर हम डेयरी के वेस्ट को ट्रीट कर रहे हैं तो अलग टेक्निक्स होंगी, अगर हम बेकरी के वेस्ट को ट्रीट कर रहे हैं तो अलग टेक्निक्स होंगी. फूड इंडस्ट्री एंड गवर्नमेंट शुड वर्क टूगेदर टू रिड्यूस द इफेक्ट ऑफ एनवायरमेंटल पॉल्यूशन ऑन अवर एनवायरमेंट, विच कैन अदरवाइज हैव सिवियर इल इफेक्ट्स ऑन द एनवायरमेंट, क्लाइमेट एंड ह्यूमन हेल्थ. फूड इंडस्ट्री और गवर्नमेंट को साथ में काम करना होगा ताकि कम से कम एनवायरमेंट पे इफेक्ट हो और जो हेल्थ और एनवायरमेंट मेंटेन रहे. ओके, सो थैंक यू ऑल फॉर लिसनिंग टू दिस लॉन्ग प्रेजेंटेशन. I hope. Thank you, ma'am. देयर लिटिल बिट ऑफ कंफ्यूजन अबाउट फूड पॉइजनिंग. जैसे एक कोई फ्रूट ग्रेन खाने के बाद दूसरा फ्रूट ग्रेन, तो इसमें बेसिकली ऐसा क्या रीजन जनरेट हो जाता है, ऐसा क्या साइन या सिम्टम क्रिएट हो जाता है जो ह्यूमन बॉडी के लिए इतना हजार्डियस हो जाता है? फूड पॉइजनिंग की बात कर रहे हैं आप, राइट? यस मैम. जैसे कि ऐसा फूड पॉइजनिंग ऐसे होती है कि जब हमारा फूड मटेरियल जो है कंटेमिनेट हो जाता है, हमारा जो फूड सब्सटेंस है उसमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आ गए और वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दे आर प्रोड्यूसिंग सम टॉक्सिन्स, जहर प्रोड्यूस कर रहे हैं. वो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उन्होंने क्या किया कि टॉक्सिन्स प्रोड्यूस कर दिए फूड में, और जब हम वो फूड को खाते हैं, तो जब हम उस फूड को खा लेते हैं तो ये जो टॉक्सिन्स जो है हमारे बॉडी में चले जाते हैं, जब बॉडी में जाएगा तो ऑब्वियसली पॉइजनिंग होगा. तो हमारे बॉडी में जब ये टॉक्सिन्स कंटेमिनेशन की वजह, फूड के कंटेमिनेशन की वजह से टॉक्सिन्स जाते हैं, दैट इज नोन एज द पॉइजनिंग. नहीं, मैं जानना चाह रहा था जैसे नॉन वेज के बाद ये प्रेडिक्शन लोग ये कहते हैं कि हम डेयरी प्रोडक्ट नहीं लेना चाहिए, ये इस तरह की चीजें जो है उसमें क्या ऐसे कॉन्फ्लिक्टेड हो जाता है? सॉरी मैम, आपकी वॉइस नहीं मिल पा रही है. सॉरी मैम, म्यूट कर लें वन बाई वन, अगर पूछे तो शायद मैम को जवाब देने में आसानी होगी. Better you can raise your hand. Parthanath, please.
पार्थ प्रीतम सर म्यूट योर माइक पार्थनाथ सर अपने माइक को म्यूट करें पार्थनाथ चलिए मैम आप ड्यूअल हैं मैम पार्थनाथ प्लीज आप म्यूट कर लें वो कहीं चले गए हैं गलत तरीका है आई थिंक यू शुड म्यूट योरसेल्फ अच्छा मैम आप एडिबल हैं मैम हाँ मैम थोड़ा सा एक सिंगल सिंपल सा क्वेश्चन था मैम जी हाँ मैम यस मैम ये कह रहा था जैसे सपोज जो फ्रूट्स होते हैं या वेजिटेबल्स हैं ज्यादातर पेस्टिसाइड उसके ऊपर इनकॉर्पोरेट कर जाते हैं अक्सर ऐसा देखा गया है और करते भी हैं क्योंकि उसको पेरिसेबल नेचर है तो उसको बचाना भी पड़ता है लेकिन हम जैसे अगर सपोज पीपल हैं कैसे बच सकते हैं मिनिमाइज कैसे कर सकते हैं लॉस को बस इतना बताना क्योंकि हम कुछ रोक नहीं सकते बिकॉज उनका इंडस्ट्री का अपना पैकेजिंग मटेरियल्स है और पेरिसेबल मटेरियल्स भी है तो हम कैसे मिनिमाइज ऑब्वियसली अब हम पूरी तरह तो हम यूज नहीं कर वो नहीं कर सकते कि हम इंसेक्टिसाइड यूज ही ना करें या पेस्टिसाइड यूज ही ना करें हम कुछ दूसरे तरीके इस तरह से निकाल सकते हैं कि उनका इफेक्ट ना हो ज्यादा और या तो उसका रेजिड्यू ना बचे उसके ऊपर अच्छी तरीके से साफ कर लें उसको या प्रोसेसिंग हम ऐसे स्टेप्स वो करें कि वो रिमूव हो जाए कि हार्मफुल कंपाउंड जो है वो हार्मफुल कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाए प्रोसेसिंग इस तरह से करेंगे फिर के उसमें वो सब्सटेंसेस हट जाए उससे बहुत अच्छे से उसकी धुलाई होनी चाहिए बहुत अच्छे से उसकी पीलिंग वगैरह बहुत अच्छे से होनी चाहिए या जो भी हम और जो भी स्टेप्स यूज करेंगे उसमें बहुत तब हम इसको मिनिमाइज कर सकते हैं मैम पीलिंग का थोड़ा सा सवाल उठता है कि पीलिंग करेंगे तो बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स का भी लॉस करेंगे तो मैं पीलिंग का पक्ष में नहीं हूँ लेकिन कुछ और कैसे केमिकल्स या जैसे वाटर के साथ वॉइस इज नॉट ऑडिबल ओके मैम ओके थैंक यू मैम आई थिंक वी स्टॉप द वॉइस इज नॉट ऑडिबल मैम I think there is some network issue. Yes, ma'am. There is some network issue. Thank you, ma'am, for the nice session. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. বলছি ওই আচ্ছা आज बंद है अब बंद है तो इसके बाद कोई काम नहीं है ठीक है तो लीव कर जाता हूँ ओके ओके আগে এগুলোই কাজ পরে বাকি সব আরে আমি সকালে ইয়ে করতে ইয়ে পয়সা করতে বলছি বাতা দিলে কেটে দিয়েছে এবার আমার আমি আর খারাপ হবো
सुजीता लागी से गाज कोई बात नहीं करता।